बाढ़ बारिश ने देश भर में हाहाकार मचा दिया है। देश के ज्यादातर हिस्से बाढ़ बारिश से हलकान हैं। पहाड़ों में जहां बादल फटने और जोरदार बारिश ने पहाड़ों को दरका दिया, तो वहीं दूसरी तरफ मैदानी इलाकों में बारिश ने कहर बरपा रखा है। हालात सिर्फ देश ही नहीं, विदेशों में भी कमोबेश ऐसे ही देखने को मिल रहे हैं। खासतौर पर पाकिस्तान, फिलिस्तीन और चाइना बारिश से करा रहे हैं। देश भर में सक्रिय हुए मानसून ने देश के लगभग हर हिस्से को अपनी चपेट में ले लिया है। बारिश ने कहीं रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया है, तो कहीं जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया। इसकी तमाम तस्वीरें आ रही हैं और ये एक ऐसा दौर है जब मोबाइल से कई तस्वीरें कैद होती हैं, तो कई ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जो इस तबाही के मंजर को हमारे सामने रखती हैं। आप देख सकते हैं इन 8 तस्वीरों को, मानसून का किस तरह का कहर देखने को मिल रहा है। हाहाकार इन जगहों पर, पंजाब हो, गुजरात हो, राजस्थान, प्रयागराज, तमिलनाडु, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, मुंबई, इन सभी जगहों पर बारिश के बाद में हालात बद से बदतर हुए हैं। पंजाब में कई जगहों पर बारिश के बाद में ट्रैफिक जैम और सड़कों पर लबालब भरा पानी देखने को मिल रहा है। कुछ ऐसे ही हालात गुजरात के कई क्षेत्रों के देखने को मिल रहे हैं और राजस्थान से लगातार ऐसी तस्वीरें आ रही हैं। अजमेर हो या अन्य जगह हो, यहाँ पर बारिश के बाद में किस तरह से सड़कें सैलाब बन गई हैं, लोगों के घरों तक पानी चला गया है, सड़कें पूरी तरह जलमग्न दिखाई दे रही हैं। उसकी कई तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं। प्रयागराज की अगर बात करें तो गंगा किनारे के कई इलाकों को खाली करवाना पड़ा है। हालांकि 1-2 दिन से गंगा खतरे के निशान से थोड़ा नीचे ही है, लेकिन आने वाले दिनों में जो लगातार बारिश चल रही है उसके बाद गंगा का जलस्तर बढ़ सकता है, परेशानियां और बढ़ सकती हैं। दक्षिण की बात करें तो तमिलनाडु के कई राज्यों में भीषण बारिश के बाद परेशानियां देखने को मिली। और देखिए, तमिलनाडु में चिंता इसलिए भी होती है कि एक दौर था 2016 में चेन्नई में भयानक बाढ़ आई थी और इस तरह की बाढ़ आई थी कि पूरा शहर डूब गया था। तो उसके बाद से चेन्नई या तमिलनाडु के कई क्षेत्रों में बारिश के बाद किस तरह जनजीवन ठप हो सकता है कि चिंताएं बढ़ जाती हैं। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है बारिश के दौरान ट्रैफिक जैम की। आज भी तगड़े ट्रैफिक जैम की समस्या से दिल्ली और एनसीआर के लोगों को दो चार होना पड़ा है। आज महाशिवरात्रि का दिन भी है। कांवड़ यात्री भी बड़ी तादाद में अलग अलग जगहों से जल लेकर दिल्ली आते हैं या दिल्ली के रास्ते से आगे बढ़ते हैं। ऐसे में ट्रैफिक कई जगह पर जैम दिखाई दिया और लगातार बारिश रुक रुक कर होती रही है सुबह से। पहाड़ी इलाकों की बात करें तो इसमें जम्मू कश्मीर वो क्षेत्र है जहाँ पर कई जगहों पर भूस्खलन की घटनाएँ हुई हैं। अमरनाथ की यात्रा और उसके बाद में कैलाश की यात्रा को रोकना पड़ा है, यानी हालात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। कई जगहों से तस्वीरें आ रही हैं जहां पर हम पहाड़ों को बहते हुए देख सकते हैं। कई जगहों पर भूस्खलन की बड़े भयावह दृश्य हमारे सामने आ रहे हैं। महानगरी मुंबई का भी कुछ यही हाल है। मुंबई की अगर बात करें तो सड़कें यहाँ कई जगह पर डूबी दिखाई दे रही हैं। लगातार मुंबई में बारिश हो रही है और आने वाले दिनों में बारिश का यह कहर जारी रहेगा। बात करते हैं दिल्ली की। दिल्ली एक ऐसा शहर है और दिल्ली ही नहीं, सिर्फ दिल्ली और एनसीआर के पूरे इलाके की अगर बात करें तो यहाँ पर बारिश के बाद सबसे बड़ी चिंता लोगों की होती है ट्रैफिक जैम। हालांकि वर्तमान में कई जगहों पर वाटर लॉगिंग की समस्या से निजात पाने के लिए तेज़ी से पानी को निकालने की व्यवस्था की गई है, लेकिन फिर भी लगातार बारिश हो रही है और इस मानसून में बारिश ज़्यादा होगी, इसका अंदाज़ा पहले से मौसम विभाग ने लगाया था। तो निश्चित ही दिल्ली वालों के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती। दिल्ली का हाल देखिए। जहां पानी में डूबी सड़कें कह रही हैं कि अब मुश्किल बढ़ गई है। ये गुरुग्राम है, जहां सड़क है या तालाब, ये फर्क करना मुश्किल हो गया है। ये नोएडा है, जहां बारिश ने रफ्तार पर ब्रेक लगा दी है। सुबह जैसे ही आसमान में काले बादल छाए और बारिश की बौछारें तेज हुई, लोगों ने गर्मी से राहत की सांस ली। दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद और गुरुग्राम समेत पूरे एनसीआर में जमकर बारिश हो रही है, लेकिन राहत के साथ ही बारिश आफत भी बन गई। सड़कों पर हुआ जलभराव और हर तरफ बड़ा पानी का सैलाब। दिल्ली एनसीआर की कई मुख्य सड़कें तालाब में तब्दील हो गई। दिल्ली एनसीआर के कई हिस्सों में घंटों लंबा जाम देखने को मिला। बारिश के साथ ही एनसीआर में इन दिनों चल रही है कांवड़ यात्रा।
हजारों श्रद्धालु कांवड़ लिए सड़कों पर निकले हुए हैं। ऐसे में ट्रैफिक पहले से ही प्रभावित था और अब बारिश ने हालात को और भी ज्यादा बिगाड़ दिया है। कांवड़ यात्रा के दौरान दिल्ली गाजियाबाद सीमा, आनंद विहार, नजफगढ़ और नांगलोई जैसे इलाकों में कांवड़ शिविर लगे हैं। इन इलाकों में ट्रैफिक पूरी तरह से रुक गया है। हालात को संभालने के लिए ट्रैफिक पुलिस तैनात है, लेकिन जलभराव और भारी भीड़ के कारण उन्हें खासी मशक्कत करनी पड़ रही है। ऐसे में लोगों को सलाह दी जा रही है कि वे घर से निकलते समय मौसम और ट्रैफिक की जानकारी जरूर लें। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत एक्सप्रेस। तो पहाड़ से लेकर मैदानी इलाकों तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक, जहां पर आप नजर दौड़ाएंगे बारिश का यह कहर देखने को मिलेगा। आप नक्शे के जरिए समझिए कि देश में किस किस जगह पर हाहाकार इस वक्त बारिश की वजह से मचा हुआ है। यूं तो जैसा हमने आपको पहाड़ी राज्यों के विषय में बताया, रेड अलर्ट जम्मू कश्मीर में, मेघालय में, छत्तीसगढ़ में, तेलंगाना में, मध्य महाराष्ट्र में, इन जगहों पर रेड अलर्ट जारी किया गया है। ग्रीन अलर्ट है हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और अन्य जगहों पर। येलो अलर्ट है उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पूर्वी राजस्थान में। ये वो जगह हैं जहां पर आने वाले दिनों में बारिश का किस तरह का अलर्ट है, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये स्थितियां आने वाले दिनों में भी चुनौतीपूर्ण बनी रहेगी। कहां कहां बारिश का अलर्ट, उसको आप यहां देख सकते हैं। रेड अलर्ट है जम्मू कश्मीर, मेघालय और अन्य जगहों पर, जो कि यानी कि आप पूर्वोत्तर के राज्यों से अंदाजा लगा सकते हैं, या पहाड़ी राज्य हैं। पहाड़ी राज्यों में उत्तराखंड है, कई जगहों पर लैंडस्लाइड की घटना हुई है, लेकिन रुक रुक कर बारिश हो रही है, तो हालात उतने नहीं बिगड़े जितने हिमाचल में बिगड़े हैं। वहीं बिहार, झारखंड, ये इन राज्यों में येलो अलर्ट इस वक्त जारी है। ये बारिश का अलर्ट है और बारिश का अलर्ट आपको बताता है कि किस तरीके से आने वाले दिनों में भी स्थितियां जस की तस बनी रहेंगी। अभी अगर हम बात करें तो देश के खासतौर पर पहाड़ी राज्यों में भूस्खलन की कई घटनाएं और गाड़ियों के बहने की तस्वीरें आप कई जगहों पर देखते हैं। वो जो है वो सारे के सारे अभी रेड अलर्ट के जोन में, अगर जम्मू कश्मीर को आप देखेंगे या अन्य राज्यों को देखेंगे तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों में भी ये हालात बदलने वाले नहीं हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस बार मॉनसून जबरदस्त तरीके से आया है। इस मॉनसून का कहर अब भी देखने को मिल रहा है। कुल मिलाकर स्थिति बहुत स्पष्ट है कि आने वाले दिनों में इस बारिश से आपको राहत नहीं मिलने वाली है। उत्तर भारत में इस वक्त मौसम का कहर जारी है। उत्तराखंड से लेकर हिमाचल, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश तक भारी बारिश देखने को मिली। पहाड़ी राज्यों में भूस्खलन और जल प्रलय जैसे हालात बन चुके हैं। उत्तराखंड में बादल बरस रहे हैं तो हिमाचल और जम्मू कश्मीर में पहाड़ टूट रहे हैं। देश के कई राज्यों में मौसम विभाग ने ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है। आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं उत्तराखंड के क्या हाल है। उत्तराखंड में तबाही की बारिश। उत्तराखंड में इन दिनों कुदरत का गुस्सा साफ नजर आ रहा है। पहाड़ों से लेकर मैदानों तक हर ओर पानी ही पानी नजर आ रहा है। लगातार हो रही बारिश ने आम जनजीवन को पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर दिया है। भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट, भूस्खलन का खतरा, बिजली गिरने की आशंका, यात्रा पर असर। उत्तराखंड ही नहीं, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में भी मौसम ने कहर बरपा दिया है। जम्मू के रियासी जिले में वैष्णो देवी यात्रा मार्ग पर भूस्खलन की चपेट में आकर एक 70 साल के श्रद्धालु की मौत हो गई, जबकि 9 लोग घायल हुए हैं। हिमाचल के चंबा में एक नवविवाहित जोड़े की चट्टान गिरने से मौत हो गई। राज्य में 401 सड़कों पर यातायात ठप है। 5 मौतें बारिश और भूस्खलन से। हिमाचल में 401 सड़कें बंद, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। बंगाल की खाड़ी के उत्तरी हिस्से में 24 जुलाई के आसपास एक नया कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है, जिससे आने वाले दिनों में देश के कई राज्यों में फिर से तेज बारिश हो सकती है। कुल मिलाकर पहाड़ों से लेकर मैदानों तक फिलहाल राहत की उम्मीद नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत एक्सप्रेस।
भारत एक्सप्रेस की टीम हमारे संवाददाता लगातार पल पल का अपडेट और ये तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। विकास अब्रोल आपको जम्मू कश्मीर का हाल बताएंगे, आंचल तिवारी आपको मुंबई और महाराष्ट्र के अन्य जो क्षेत्र हैं उनका हाल बताएंगी। विकास, सबसे पहले अभी हम रिपोर्ट में देख रहे थे कि एक मौत की भी खबर, रियासी इलाके में एक श्रद्धालु की मौत की खबर आ रही है। किस तरह के हालात बने हुए हैं? खासतौर पर जम्मू कश्मीर एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर पर्यटक और श्रद्धालु ये दोनों ही बड़ी तादाद में जाते हैं, तो कई जगह हैं जहां रास्ते बंद हो गए हैं और लोग रुके हुए भी दिखाई पड़ रहे हैं। जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त अमरनाथ यात्रा भी चल रही है और ऐसे में जो बरसात है पूरी तरह से जम्मू कश्मीर में बरस रही है। और इस समय जम्मू कश्मीर में कई इलाके हैं जो दूर दराज इलाके हैं वो कट चुके हैं। हालांकि एसडीआरएफ की टीम, एनडीआरएफ की टीम, प्रशासन लगातार कोशिश कर रहा है कि रास्तों को दुरुस्त किया जाए। आज सुबह रियासी के आसपास माहौर इलाका पड़ता है, वहां पर भी दो लोग जो सो रहे थे उनकी भी मृत्यु होगी। तो कहीं ना कहीं भूस्खलन से, तो कहीं ना कहीं पूरी तरह से बारिश जो है आपदा बनकर जो बरस रही है जम्मू कश्मीर पर। हाईवेज लगातार बंद होते हैं लेकिन उनको उसी वक्त खोल दिया जाता है। पुल का रास्ता बिल्कुल बंद हो चुका था। आज खबर आई कि पुल से नांगली साहब का जो रास्ता है वहां पर जो है एक बार फिर से भूस्खलन हुआ। तो कहीं ना कहीं पूरा जम्मू कश्मीर जो है इस वक्त बरसात की जद में है और रेड अलर्ट पूरी तरह से जारी है। लगातार मौसम विभाग बोल रहा है कि अपने घरों में रहें, कोशिश कीजिए कि जहां पर कच्चे पहाड़ है उस तरफ ज्यादा ना जाया जाए। जो राष्ट्रीय मार्ग है उनका भी उपयोग तभी किया जाए, बहुत ज्यादा जरूरत हो कोशिश की जाए कि घर में रहा जाए। लेकिन अभी जम्मू कश्मीर के हालात जो हैं बहुत अच्छे नहीं है बरसात को लेकर। फिलहाल जम्मू में भी कल से लगातार बारिश जारी थी। आज सुबह दोपहर के बाद बारिश बंद हुई है, अभी थोड़ा सा मौसम खिला है। लेकिन आने वाले जो 7 से 10 दिन है वो एक ऑरेंज अलर्ट के रूप में जम्मू कश्मीर में बताया गया और जम्मू कश्मीर में भारी बारिश होने के चांसेस है। चाहे कश्मीर संभाग में देखें, अमरनाथ यात्रा जिस तरह से चल रही है, वो जो पहाड़ हैं वहां पे लगातार जो है कहीं ना कहीं मलबा जी हाँ, जो है ऑरेंज वो आ अलर्ट रहा है। जारी है। और जैसा आपने बताया कि लोग जब खबरें देख रहे होंगे तो ये अंदाजा लगा रहे होंगे कि हालात उतने अच्छे नहीं है, इसलिए अवॉइड करें, बहुत जरूरी नहीं है तो इन क्षेत्रों में जाना अवॉइड करें। और ऑरेंज अलर्ट के मायने यही हैं कि मॉडरेट से बहुत ज्यादा जबरदस्त बारिश तक यहां पर देखने को मिल सकती है। मैं आपसे अपडेट लूंगा। आंचल, मुंबई का हाल बताएं। आज कई तस्वीरें आई, सड़कों पर पानी भी देखने को मिला। कल से तो लगातार बारिश हो रही है, अभी क्या स्थिति है मुंबई और आसपास के क्षेत्रों में? जी बिल्कुल प्रवीण, देखिए मुंबई में आज सुबह से ही लगातार भारी बारिश हो रही थी, लेकिन अब थोड़ी सी जो राहत है वो मुंबई करों को मिली है और अभी मौसम पूरी तरीके से बदला हुआ है। लेकिन जिस तरीके से लगातार बारिश हो रही थी उसको लेकर आईएमडी की तरफ से मुंबई के लिए, पालघर के लिए, ठाणे के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। और जिन इलाकों में सबसे ज्यादा बारिश दर्ज की गई है उसमें गोरेगांव, मलाड, अंधेरी, दहीसर, विरार, पालघर जैसे कई इलाके शामिल है। वहीं अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूं तो महाराष्ट्र के बाकी हिस्सों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही रेड अलर्ट भी जारी किया गया है। रेड अलर्ट कोकण, विदर्भ, सतारा और रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग के लिए जारी किया गया क्योंकि वहां पर जो बारिश है वो पूरी तरीके से तबाही मचाई हुई है और लगातार लोग पूरी तरीके से परेशान नजर आ रहे हैं। वहीं अगर मुंबई की बात करूं तो मुंबई में आज एक बड़ी घटना हुई, एक दीवार गिरा है वो भी 50 फीट से। हालांकि अच्छी बात तो ये रहेगी कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन जिस तरीके से मुंबई में लगातार बारिश हो रही है उसको लेकर आईएमडी की तरफ से कहा गया है कि मध्य से तेज बरसात मुंबई में हो सकती है और इसके साथ ही हवाओं की जो रफ्तार है वो 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की प्रति किलोमीटर की रफ्तार से होगी। तो ऐसे में मुंबई में अभी थोड़ी राहत है, लेकिन लगातार बारिश का जो सिलसिला है मुंबई में जारी है। जी हाँ, हम कुछ तस्वीरें भी लगातार दर्शकों को दिखा रहे हैं। इन तस्वीरों से और जैसा मैंने बताया कि ये मोबाइल का युग है, लोग बहुत सारे वीडियोस को कैप्चर कर रहे हैं जिससे हम उन हालात को देख भी पा रहे हैं। रमेश भी मेरे साथ जुड़ रहे हैं। दिल्ली एनसीआर के हाल भी आज बहुत बुरे रहे हैं। आज दिल्ली में और एनसीआर के कई क्षेत्रों में सुबह से ही रुक रुक कर बारिश हो रही है, तेज़ बारिश भी हुई है सुबह के समय पर। और जब भी बारिश होती है तो रमेश, हम जानते हैं कि दिल्ली में यातायात व्यवस्था सबसे पहले चरमराती है। वर्तमान में क्या स्थिति बनी हुई है? खासतौर पर महाशिवरात्रि, कांवड़ यात्रियों के आने के बाद में ट्रैफिक की बड़ी समस्या हुई थी, ये भी खबरें आ रही हैं। बिल्कुल सही कहा आपने कि जैसे बरसात होती है दिल्ली वासियों की समस्याएं बढ़ जाती हैं। आप जिस तरह से दिल्ली वासियों को इंतजार था अधिक बारिश का, तो कहीं ना कहीं मध्यम से अधिक बारिश हुई और उसके नाते सड़कों पर पानी इकट्ठा हो गया और उस पर जल जमाव के नाते, जल भराव के नाते तमाम जगहों पे लंबा जाम लगा। सुबह जब लोग निकले अपने ऑफिस जाने के लिए तो उनको घंटों जाम में फंसा रहना पड़ा और यही कारण था। आप देखिए कि जब भी दिल्ली में बरसात होती है तो यही हाल होता है और लोग जाम में फंसे होते हैं। और कई इलाके जैसे उत्तम नगर का इलाका, खुद मुखर्जी नगर में मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ पानी इकट्ठा, तमाम वो इलाके पानी वहाँ इकट्ठा हुआ था। पर यह है कि दोपहर होते होते
पानी निकल गया। तो कहीं ना कहीं पानी इकट्ठा होना एक बड़ी समस्या है दिल्ली जैसे शहरों में, महानगरों में। और उसके बाद जो लोगों को जाम में फंसे होने के नाते समस्या होती है, ऑफिस लेट होते हैं, तमाम उसमें मरीज होते हैं जो अपने तमाम कोर्ट के केस होते हैं, तो ये इस तरह की चीज़ों में बहुत ही असुविधा होती है और लोग परेशान होते हैं। दिल्ली सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि इस समस्या से उसको निजात दिलाया जाए। आज हम अपने कैमरामैन से कहेंगे कि यमुना को दिखाएं। यमुना में भी आज तेज बहाव है, यमुना का जो जल स्तर है थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, पर जो बहाव है, क्योंकि हम रोज यहाँ से लाइव कर रहे हैं, आप आज देखिए यमुना का जो पानी का जो यमुना का जो जल यमुना नगर से आगे बढ़ता है, आप देखिए कि दिल्ली में प्रवेश करता है और आज वो जल स्तर ज़्यादा है। तो कहीं ना हथनी कुंड बांध जो है जहाँ से जो पानी छोड़ा जाता है वहाँ से पानी छोड़ा गया है और ये पानी की गति तेज है, जिसके नाते आप यमुना की सफाई भी हो जाती है। जो यमुना जो गंदी, यहाँ जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ पे खड़ा होना बड़ा मुश्किल होता है, स्मेल अजीब सी आती है। और अगर यमुना को छू लिया जाए, जो स्थिति रहती है बरसात से पहले, तो कई तरह के स्किन डिजीज हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं बरसात के बाद जो पानी आ रहा है, आमतौर पर देख रहे हैं, आपने जैसा कहा हथनी कुंड बैराज, हरियाणा से पानी जब भी छोड़ा जाता है या पहाड़ी राज्यों में जो बारिश हो रही है उसका पानी भी धीरे धीरे करके आता है ना। दिल्ली की बारिश के साथ साथ में नदियों का जलस्तर पहाड़ों में हो रही बारिश या अन्य जगहों की बारिश से भी प्रभावित हो। बाढ़ बारिश का जो कोहराम देखने को मिल रहा है उसकी जानकारी हमारे संवाददाता देश के अलग अलग हिस्सों से आपको दे रहे हैं। आंचल मुंबई से महाराष्ट्र का हाल आपको बता रही हैं, रमेश आपको दिल्ली का हाल बता रहे हैं, अभिषेक मेरे साथ जुड़ रहे हैं जो देहरादून की स्थिति आपको बताएंगे, विकास अब्रोल ने आपको जम्मू कश्मीर की स्थिति बताई थी। अभिषेक, उत्तराखंड में क्या स्थिति है और कौन कौन सी जगह हैं जो जहां पर ऑरेंज अलर्ट हो या खतरे का कोई अलर्ट हो इस समय पर? बिल्कुल, देखिए उत्तराखंड में एक तो लगातार बारिश हो रही है, खासतौर पर जो पहाड़ हैं वहां पर तो जब से मानसून ने दस्तक दी है रोजाना बारिश की सूचनाएं हैं, रोजाना वहां पर बारिश हुई है। लेकिन जो राहत की बात यह है कि पिछले 24 से 48 घंटों में जो बारिश हुई है उसने कम से कम मुसीबतें लोगों के लिए बहुत काफी हद तक कम की है। लैंडस्लाइड की खबरें भी नहीं आई है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो देहरादून राजधानी है वहां पर सुबह से ही लगातार बारिश हुई, तेज बारिश यहाँ पर देखने को मिली कि करीब 3 से 4 घंटे तक मूसलाधार बारिश के बाद रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी रहा। अब से कुछ देर पहले ही जी अभिषेक, तस्वीरें हम देख पा रहे हैं उत्तराखंड की कई जगहों पर लैंडस्लाइड। ये देखिए, ये है लैंडस्लाइड, पहाड़ गिरने की तस्वीरें बड़ी आम हैं। सड़कों पर पानी भर जाना, रिहायशी इलाके हैं लबालब दिखाई दे रहे हैं, सड़कें बह गई, सड़कें दिखाई नहीं दे रही हैं और पहाड़ों में आम जिंदगी आसान नहीं होती है। छोटे छोटे नदी नाले होते हैं, पुलिया होती है। जो काम किया था, जो नदी नाले यहाँ पर काफी बात रही है राजधानी के लिहाज से, लेकिन वहाँ पे कांवड़िए बड़ी संख्या में वहाँ पर पहुंचे थे। तो ऐसे में जो कांवड़िए वहाँ पर आते हैं तो जो गंदगी वहाँ पर होती है तो उसको जरूर बारिश ने बहा है, उसको साफ करने का जरूर काम किया है। ऐसे ही हालात पूरे उत्तराखंड में है और जो सड़कें यहाँ पर बंद थी उनको भी लगभग खोल दिया है। तो फिलहाल जो बारिश 24 घंटे में हुई है उससे कहीं ना कहीं जो राहत जरूर यहाँ पर मिली। जी अभिषेक, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, विकास आपका धन्यवाद, आंचल आपका धन्यवाद, रमेश आपका धन्यवाद लगातार जानकारियां हम तक पहुंचाने के लिए। बाढ़ बारिश का अपडेट भारत एक्सप्रेस पर आपको देते रहेंगे। ये थी बात भारत की। अब बात करते हैं कुछ अन्य देशों की, जैसे पाकिस्तान। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में बारिश के बाद बाढ़ के जो हालात बने उससे हाहाकार मचा हुआ है। मानसून सीजन ने एक बार फिर कहर बरपा दिया है। यहाँ पर राजधानी इस्लामाबाद के नज़दीक स्थित है सैदपुर गांव, यहाँ सबसे ज़्यादा बारिश हुई है और बारिश के बाद की तस्वीरें देखिए। आप बहाव से अंदाज़ा लगाइए कि एक नदी की तरह ये रिहायशी इलाकों में पानी या गाड़ियाँ बहती हुई दिखाई दे रही हैं, किस कदर गाड़ियाँ डूबी हुई हैं और जो नाले हैं या नहरें हैं उनसे कारें बहती हुई निकल कर जा रही हैं। कार, वैन, पेड़ सब बहते दिखाई दे रहे हैं। इन तस्वीरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी भयानक बारिश सैदपुर के इस क्षेत्र में हो रही है। ये इस्लामाबाद के नज़दीक का क्षेत्र है। कई पुलियाँ हैं, छोटी पुलियाओं के ऊपर से पानी बहुत तेज़ी से बह रहा है। ये नहरें बनाई गई हैं, सड़कें टूट चुकी हैं। सड़कें टूटने के बाद किस तरह के हालात बने हैं उसकी तस्वीरें, ये दृश्य, ये तस्वीरें बयां कर रही हैं। आप अंदाज़ा इस बात से लगाइए जिस तादाद में यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी है, ये आम तौर पर आवागमन के लिए इस्तेमाल होने वाली सड़क है, लेकिन फ़िलहाल ऐसा देखकर लग रहा है जैसे कोई दरिया हो, कोई नदी हो। ये इस्लामाबाद का हाल था। अब बात करते हैं फ़िलीपींस की। फ़िलीपींस में भी बाढ़ और बारिश ने तबाही मचा रखी है। कई जगहों पर इस तरह की तस्वीरें आई जो आप भारत में कई जगह से देख रहे हैं। पाकिस्तान की तस्वीरें, ये फ़िलीपींस की तस्वीरें हैं। और सबसे बड़ी चुनौती, दुनिया में कहीं बाढ़ बारिश आती है तो सबसे पहले तो सड़कों पर जल जमाव। वो फ़िलीपींस में मनीला की आप ये तस्वीरें देख रहे हैं। यहाँ पर एक तूफ़ान है विफा और हवागर, ये
तूफान भी साथ में चल रहा है, तो डबल मार है। बारिश के साथ साथ में इस तूफान की भी मार है। तेज़ हवाओं के साथ में किस तरह लोगों को चुनौतियां झेलनी पड़ रही हैं, उसका अंदाज़ा इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। सामान्य जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो एक सहारा होता है, लेकिन सड़कों पर इतना पानी भरा पड़ा है कि जगह जगह जैम लगा हुआ है। गाड़ियां जहां हैं वहां रुकी हुई हैं, या फिर अपनी रिस्क पर ये लोग आगे बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। और ये आपको ऐसा लग रहा होगा किसी नदी के आसपास का दृश्य है, लेकिन ये सामान्य सड़कों का या रिहायशी इलाकों के ऐसे दृश्य हैं जहां पर अब हालात तालाब की तरह बन गए। चीन के फुजियान में की तस्वीरें अब देखिए। ये चीन के फुजियान की तस्वीरें हैं। ये एक बड़ा शहर है फुजियान, और यहाँ पर आप एक बार फिर जो तस्वीरें देख रहे हैं उससे आम जनजीवन या शहर पर कितना असर पड़ा है उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। कई लोग फंसे हुए हैं, कई बेसमेंट है जहाँ पर पानी घुस चुका है, गाड़ियाँ पार्किंग में ही डूब चुकी हैं। और ये गलियों और शहरों का हाल है जहाँ पर तेज़ लहरों के साथ बहता हुआ पानी ऐसा लगता है जैसे कि नदी में पूरा शहर समा गया हो। ये फुजियान प्रांत के फुजाऊ शहर की तस्वीरें। यहाँ रिकॉर्ड तोड़ बारिश दर्ज की गई है। लियांजियांग काउंटी सबसे ज़्यादा प्रभावित यहाँ पर हुआ है। घरों में, सड़कों पर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। 24 घंटे में 300 मिलीमीटर से ज़्यादा की बारिश दर्ज की गई है। तेज़ बहाव है, बहुत रिस्की है। आम जनजीवन पूरी तरह से ठप पड़ गया है और चीन के कई क्षेत्रों में ये स्थिति बनी है। लेकिन फुजियान प्रांत इस बारिश के बाद में सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है। लोग किस तरीके से निकल रहे हैं या अपने आप को बचाने का प्रयास कर रहे हैं उसका अंदाज़ा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। तो बारिश की वजह से स्कूल, बाजार, आम जनजीवन बुरी तरह से ठप होता है। दुनिया के कई देशों की ये तस्वीरें आपने देखी। भारत में भी कई जगहों पर अभी ऑरेंज अलर्ट, येलो अलर्ट, कुछ जगहों पर रेड अलर्ट भी जारी है। यानी आने वाले दिनों में इस बारिश से राहत नहीं मिलने वाली है। अपडेट आपको देते रहेंगे। इस बुलेटिन में इतना ही।